हेलो फ्रेंड्स, सोनी एजेंसी एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। और आज हम बात करेंगे आहूजा कंपनी के 250 वाट एम्पलीफायर के ऊपर, जो कि इस एम्पलीफायर में प्रॉब्लम है। हम उसको चेक किए हैं। इस एम्पलीफायर के अंदर जो है किसी तरह का आपको वॉइस नहीं मिल रहा है, नहीं ऑडियो मिल रहा है। जैसे हम ऑक्स 1 या ऑक्स 2 में पिन लगाते हैं, इसके अंदर से कोई भी आउटपुट नहीं मिलता है। तो चलिए हम इस एम्पलीफायर को आपको दिखाते हैं चेक करके इसमें क्या प्रॉब्लम है और इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है। तो चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये आहूजा कंपनी की एम्पलीफायर है, जो कि 250 वाट का एम्पलीफायर है। और इस एम्पलीफायर को अभी हम टेस्ट करेंगे। तो टेस्ट करने के लिए सबसे पहले यहाँ देखिए दोस्तों, यहाँ पे हम स्पीकर का कनेक्शन कर दिए हैं कॉमन, और 4 ओम पे स्पीकर का वायर कनेक्ट कर लिए हैं। और एम्पलीफायर को, ये हमारा पावर केबल है, इस पावर केबल को भी हम यहाँ पे देखिए सीरीज बोर्ड है मेरा, इस सीरीज बोर्ड के अंदर इसको कनेक्ट करना है। जैसे इस सीरीज बोर्ड के अंदर कनेक्ट करते हैं तो ये देखिए एम्पलीफायर को, ये ऑन बटन है। इसका पावर तो ऑन हो जाता है दोस्तों, लेकिन इस एम्पलीफायर के अंदर से आउटपुट नहीं मिलता है। तो इस एम्पलीफायर को चलिए हम इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए इस एम्पलीफायर का लाइन को कट करते हैं और पेचकस की मदद से पहले नट को खोलते हैं हम। तो देखिए दोस्तों, नट को खोलना है आपको। दोस्तों इस टाइप से आपको सारे नट खोल लेना है। वीडियो लंबा हो जाएगा दोस्तों, हम फटाफट नट खोल लेते हैं, तब तक थोड़ा के लिए वीडियो पॉज कर देते हैं हम। तो दोस्तों हमने देखिए ये सारे नट, यहाँ पे सारा नट था, इसको हम खोल दिए। और यहाँ पे 4 नट होता है और 4 नट यहाँ पे होता है। 8 स्क्रू लगा होता है इसके अंदर, हम 8 खोल दिए हैं और इसको निकालते हैं बाहर। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा कचरा है। चलिए इस कचरा को पहले हम साफ़ कर लेते हैं कंप्रेसर मशीन की तरह। तो चलिए हम इसको भी साफ़ करके दिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों, इस एम्पलीफायर के अंदर जितना भी धूल मिट्टी था सारा साफ़ हो चुका है। और चलिए इस एम्पलीफायर का यहाँ पे सबसे पहले मल्टीमीटर है हमारा, इसको यहाँ पे हम ग्राउंड फिक्स कर दिए और इसको हम 200 वोल्ट के रेंज में सेट करते हैं, अभी आप देख सकते हैं। और चलिए हम इस एम्पलीफायर का पावर ऑन करते हैं। देखिए ये पावर ऑन हो चुका है और इसका मेन वोल्टेज अभी हम चेक कर रहे हैं। ये देखिए 34 वोल्ट बन रहा है यहाँ पे। चलिए इसका बेसिक वोल्ट भी टेस्ट करते हैं। तो यहाँ पे बेसिक वोल्ट देख सकते हैं 43, 40, 54 बन रहा है, जो कि वोल्टेज ठीक है। तो चलिए इस एम्पलीफायर को हम अभी, वोल्टेज तो ठीक है यहाँ का, यहाँ पे भी चेक करते हैं। देखिए 17 वोल्ट बन रहा है और यहाँ पे 15 वोल्ट। तो चलिए हम इस एम्पलीफायर का यहाँ पे सबसे पहले मोबाइल में ऑडियो लगाते हैं और इसको चेक करते हैं बजा के। तो चलिए हम इसका पहले मेन ऑडियो चेक करते हैं कि इस ऑडियो ड्राइवर बोर्ड में इसका मेन वोल्टेज आ रहा है कि नहीं। दोस्तों आप कोई चिमटा की मदद से इसको यहाँ पे टच करेंगे तो इसके अंदर जो है आपको ऑडियो मिलेगा। देखिए हम हाथ से इसको टच कर रहे हैं अभी। ये जो है हमारा अभी इस एम्पलीफायर का ऑडियो ठीक है, यानी ऑडियो फुल आ रहा है।
तो इसके अंदर दोस्तों ये वॉल्यूम का प्रॉब्लम हो सकता है। तो चलिए हम इसको फ्रंट पैनल को खोलते हैं और देखते हैं वॉल्यूम में इसके क्या प्रॉब्लम है। तो बता दें, ये देखिए आपको नट मिल जाएंगे यहाँ पे इस पैनल को खोलने के लिए आपको ये स्क्रू खोलना होता है। ये सारे स्क्रू खोल लेना है और इसके अंदर भी देखिए यहाँ पे स्क्रू लगा हुआ है, इस स्क्रू को भी खोलना है और ये निकल जाएंगे बाहर, ये आसानी से निकल जाता है। चलिए हम इसको नट को खोल के और आपको दिखाते हैं अभी। तो देखिए हम सभी नट को यहाँ से खोल दिए हैं, आप देख सकते हैं, और इसको खींचना है बाहर, ये आसानी से सारा खुल जाएगा दोस्तों। इस टाइप से आपको सारा इसके अंदर नॉब रहता है, इसको खींच लिए हैं बाहर और इसको रखते हैं। और देखिए ये बाहर निकल गया है और ये आप देख सकते हैं। चलिए सबसे पहले यहाँ पे स्क्रू लगा हुआ है, इसको भी खोलते हैं ताकि ये पैनल जो है बाहर निकल जाए। तो यहाँ पे दोनों नोट होता है, इसको भी खोल देना है। इसको खोल दिए और ये भी देखिए इसको प्लेट है, ये भी बाहर निकल गया। और सबसे पहले यहाँ पे ऑडियो नहीं मिल रहा है, इसके लिए हमको मास्टर वॉल्यूम है ये दोस्तों, ये ऑक्स 1 है और ये ऑक्स 2 है। आप यहाँ पे स्विच की मदद से भी पहचान सकते हैं, ये ऑक्स 1 होगा, ये ऑक्स 2 होगा और ये मास्टर वॉल्यूम है। सबसे पहले हम मास्टर वॉल्यूम को बदलते हैं, क्योंकि दोनों में से किसी में भी ऑडियो नहीं मिल रहा है, इसलिए हमको पहले मास्टर वॉल्यूम को बदलना होगा। तो मास्टर वॉल्यूम को बदलने के लिए इसका ग्लास लेते हैं और इसको खोलते हैं। देखिए इसको खोलना है यहाँ से, तो ये निकल जाएगा बाहर दोस्तों। ये देखिए मेरे पास, और इसको निकालते हैं बाहर। और अल्फ़ा कंपनी का मेरे पास वॉल्यूम है, इसके ऊपर कैप लगा होता है दोस्तों, इस कैप से कोई दिक्कत नहीं है। और ये अल्फ़ा का A10 के वॉल्यूम होता है, ये देखिए ये एम्पलीफायर के साथ ही आता है, आहूजा कंपनी के साथ ही। तो आपको भी दोस्तों A10 के ही वॉल्यूम लगाना है। तो चलिए हम इसको यहाँ पे वॉल्यूम को रिप्लेस करके और आपको चेक करके बताते हैं, क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा दोस्तों, इसलिए हम वॉल्यूम को बदल के फिर आपको हम दिखाते हैं टेस्ट करके। तो दोस्तों ये देखिए हम 3 वॉल्यूम अभी बदल दिया है, जो कि मास्टर ख़राब ही था, मास्टर के कारण जो दोनों ऑडियो है ये नहीं मिल रहा था। तो मास्टर को पहले चेंज किए तो ऑडियो तो मिल गया, लेकिन ये वॉल्यूम को जैसे ही खोलते थे तो थोड़ा थोड़ा करकराहट की आवाज़ आ रहा था, इसलिए हम ये दोनों वॉल्यूम को भी बदल दिए। ये तीनों टोटल हम वॉल्यूम बदल दिए हैं, ये देख सकते हैं आप। ये 3 वॉल्यूम है, जो कि A10 के तीनों वॉल्यूम रहता है, इसको हम अभी चेंज कर दिए हैं। और इस एम्पलीफायर को अभी चेक करके हम अभी दिखा देते हैं, क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा। चलिए हम इसको नॉब को भी लगा देते हैं ताकि ग्राउंड ना पकड़े। और चलिए अभी हम चेक करते हैं। तो दोस्तों ये एम्पलीफायर अभी कंप्लीट ओके हो चुका है, और इस एम्पलीफायर को अभी हम जितने सारे पार्ट्स खोले हुए थे, ये बॉडी इसको खोले थे, इस सभी बॉडी को टाइट करके और हम इस एम्पलीफायर को जिस कस्टमर का है उसका हम दे देंगे। तो दोस्तों वीडियो लंबा हो जाएगा, इसके लिए वीडियो को हम समाप्त करते हैं, क्योंकि इतना सारा दिखाएंगे बॉडी कैसे टाइट करते हैं, हम बता दिए जहाँ जहाँ से खुले हैं वैसे फिर आपको वापस से टाइट कर लेना है, कोई दिक्कत नहीं होगा। और वीडियो को बंद करते हैं। यदि आपको कुछ सीखने को मिला हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो अच्छा लगे हो तो लाइक कीजिएगा।
दोस्तों यदि आपको वीडियो में थोड़ा भी कुछ सीखने को मिला होगा तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ।